हेलो नमस्कार साथियों। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा सूचना सहायक भर्ती की टाइपिंग टेस्ट को लेकर शेड्यूल जारी कर दिया गया है। कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा आज सूचना सहायक भर्ती के टाइपिंग शेड्यूल को लेकर एक नोटिफिकेशन जारी किया है और नोटिफिकेशन में साफ बता दिया है कि किस दिन से आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू होने जा रहा है और टाइपिंग से संबंधित जो महत्वपूर्ण सूचनाएं उसमें लिखी गई है वो हम आपको बता देंगे। इसके अलावा कब से आपकी टाइपिंग शुरू होने जा रही है, इसको लेकर क्या सूचनाएं सामने आई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी की गई जिसमें सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 के यहाँ पर जो द्वितीय भाग है, परीक्षा का द्वितीय भाग कंप्यूटर आधारित अर्हता टंकण गति परीक्षण यानी कि कंप्यूटर स्पीड और आपकी गति परीक्षण का आयोजन दिनांक 27, 28 और 29 अगस्त 2024 को निम्न तालिका में अंकित कार्य अनुसार किया जाएगा। बिल्कुल साथियों, 27, 28 और 29 अगस्त को आपकी सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा का यहाँ पर कंप्यूटर आधारित अर्हता टंकण गति परीक्षण का आयोजन किया जाएगा, जिसमें देख सकते हैं यहाँ पर प्रतिदिन आपकी जो पारी है वो यहाँ पर देख सकते हैं 27 से 29 अगस्त तक पारी 1 और पारी 2। जो आपकी पारी 1 है उसकी परीक्षा का समय सुबह 10 बजे से मध्याह्न 12 बजे तक का रखा गया है समय, और सेकंड पारी का समय अपराह्न 3 बजे से साय 5 बजे तक का समय रखा गया है। ये यहाँ पर देख सकते हैं सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 का जो फेज आपका सेकंड है, टंकण गति परीक्षण यानी कि टाइपिंग स्पीड टेस्ट, इंफॉर्मेशन असिस्टेंट डायरेक्ट रिक्वायरमेंट एग्ज़ाम 2023 फेज सेकंड टाइपिंग स्पीड टेस्ट 27 अगस्त 2024 से 29 अगस्त 2024 तक किया जाएगा और प्रतिदिन 2 पारी रहने जा रही है। परीक्षा का समय यहाँ पर देख सकते हैं, पारी 1 का समय दिया गया है, पारी 2 का समय दिया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके यहाँ पर अभ्यर्थी जो बोर्ड द्वारा दिनांक 1/7/2024 एवं 18/7/2024 को सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 के घोषित परिणाम में परीक्षा भाग सेकंड टंकण गति परीक्षण हेतु सूचीबद्ध किए गए हैं, उक्त परीक्षा में भाग ले सकेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं टाइपिंग स्पीड टेस्ट को लेकर 2 भाग होने जा रहे हैं, जिनका वर्गीकरण यहाँ पर देख सकते हैं वर्गीकरण 1 और 2 में किया गया है। हिंदी गति परीक्षण और अंग्रेजी गति परीक्षण, प्रत्येक भाग के अंदर 15-15 मिनट का समय दिया जाएगा। हिंदी गति परीक्षण के अंदर 15 मिनट का समय, अंग्रेजी गति परीक्षण के अंदर 15 मिनट का समय। यहाँ पर न्यूनतम औसत टंकण गति आपकी देख सकते हैं 20 सही शब्द प्रति मिनट रखे गए हैं। हिंदी गति में भी 20 सही शब्द प्रति मिनट रखे गए हैं और अंग्रेजी गति परीक्षण में भी 20 सही शब्द प्रति मिनट रखे गए हैं। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं अर्हता हेतु दोनों भाषाओं में अलग अलग निर्धारित न्यूनतम टंकण गति को प्राप्त करना अनिवार्य है। और यहाँ पर टंकण गति परीक्षण 2 भागों में ली जाएगी, प्रत्येक भाग 15-15 मिनट का आपका समय दिया जाएगा। प्रथम भाग के अंदर हिंदी भाषा की टंकण गति की परीक्षा और द्वितीय भाग में अंग्रेजी भाषा की टंकण गति की परीक्षा ली जाएगी। दोनों ही परीक्षाओं में 5 मिनट का अंतराल रहेगा। ये आपकी हिंदी गति परीक्षण और अंग्रेजी गति परीक्षण इन दोनों के बीच में 5 मिनट का अंतराल रहने वाला है। ये यहाँ पर निर्देश जारी हुए हैं। प्रवेश पत्र को लेकर भी निर्देश दिए गए हैं कि बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किए जाएंगे। उक्त परीक्षाओं के ई प्रवेश पत्र अभ्यर्थी 21 अगस्त 2024 को शाम 6 बजे से प्रोविजनल ई पत्र जो प्रवेश पत्र है बोर्ड की वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in पर आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना और स्वयं की SSO ID से यथाशीघ्र डाउनलोड कर ले अपना प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र, जो कि 21/8/2024 के शाम 6 बजे से डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप अपना प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र इस वाली वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर सबसे पहले ये जो दिया गया है इस प्रकार की लिंक आपको ओपन करनी होगी requirement.rajasthan.gov.in वाली, और यहाँ पर क्लिक ऑन गेट एडमिट कार्ड ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फिर इसके बाद
क्लिक ऑन गेट एडमिट कार्ड ऑप्शन ऑफ रिक्वायरमेंट टू डाउनलोड द एडमिट कार्ड पर क्लिक करना होगा। फिर आपको एप्लीकेशन नंबर और DOB डालकर आपको सबमिट कर देना होगा। परीक्षार्थियों के लिए सामान्य निर्देश जारी हुए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। इस परीक्षा की विज्ञप्ति संख्या राजकाज जो भी दी गई है, परीक्षार्थियों को विस्तृत दिशा निर्देश वेबसाइट पर उपलब्ध है और आवेदक यह सुनिश्चित कर ले कि वे बोर्ड कार्यालय की उक्त विज्ञप्तियों के अनुसार निर्धारित पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता रखते हैं। इसके अलावा रेल या बस की छत या पायदान पर बैठकर या खड़े होकर यात्रा नहीं करें। परीक्षा केंद्र पर एवं यात्रा के दौरान अनुशासन बनाए रखें, अन्यथा आपके विरुद्ध आपराधिक प्रकरण दर्ज होने पर आपकी परीक्षा निरस्तीकरण की कार्रवाई भी की जा सकती है। यहाँ पर पॉइंट नंबर 5 सबसे महत्वपूर्ण है। पॉइंट नंबर 5 में बताया गया है, अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर निर्धारित परीक्षा समय से 2 घंटे पूर्व अपनी उपस्थिति दे देवे, ताकि तलाशी के बाद आप समय पर परीक्षा कक्ष में नियत स्थान पर बैठ सके। परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से 1 घंटे यहाँ पर दिया गया है। कुल मिलाकर ये विस्तृत विज्ञप्ति जारी नहीं हुई है। विस्तृत विज्ञप्ति के बारे में कर्मचारी चयन बोर्ड के सचिव जी का कहना है कि शाम तक अपलोड कर दी जाएगी और शायद हो भी चुकी होगी, और हो चुकी है तो आपको टेलीग्राम चैनल पर भेज दी जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जैसे ही विज्ञप्ति जारी होगी आपको टेलीग्राम चैनल पर भेज दी जाएगी। फिलहाल ये एक पेज अपलोड हुआ है जो कि कर्मचारी चयन बोर्ड के सचिव जी ने अपलोड किया है ट्विटर पर, वो मैंने आपको बता दिया है वीडियो के माध्यम से। बाकी विस्तृत विज्ञप्ति भी जारी होगी और विस्तृत विज्ञप्ति में ही आपको पूरे दिशा निर्देश का मालूम चल पाएगा। विस्तृत विज्ञप्ति जल्द जारी होगी या हो चुकी होगी, जिस समय वीडियो बनाया जा रहा है उस समय ही, तो आपको टेलीग्राम चैनल पर भेज दी जाएगी। तो धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर ले, ताकि राजस्थान की हर एक अपडेट से आप अवगत रहे, राजस्थान की कोई भी अपडेट आपसे नहीं छूटे। तो धन्यवाद।